गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल मम्मा का ब्लॉग। कहते हैं आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। एंड अभी थोड़ी सी राहत है मुझे, जैसे खांसी हो रही है बहुत ज़्यादा। रात को भी हमने अपनी दवाइयाँ ली हैं। लेट्स सी कि जब हो जाता है कोल्ड कफ तो आई थिंक 4-5 दिन तो लेके ही जाता है, तो मे बी अभी 1 या 2 दिन और लगेगा और फिर हम ठीक हो जाएंगे। सुबह सुबह उठने के बाद ऐसा लगता है, आलस ही आ रहा होता है बस। तो पड़ता है इनका ऑफिस भी है, याशी की तो छुट्टियां हैं बट इनका ऑफिस है। चाय हमने पी ली है वैसे भी, तो लेट्स सी याशी को भी उठाते हैं। धूप है बट नहीं दिख रहा ना। अभी याशी को उठाने जाते हैं, उठाते हैं याशी को। यहाँ पे याशी को उठा देते हैं। याशी से हेलो, गुड मॉर्निंग। से गुड मॉर्निंग। सॉरी अभी उठ गई है लेकिन ना अभी वो कर रही है। चलो से गुड मॉर्निंग, से गुड मॉर्निंग, हेलो। बोलो, नहीं बोलना। इसको बस नींद आ रही है, उठी नहीं है अभी और नींद आ रही है। ये जो ब्लैंकेट है ना, ऐसी बहुत छोटी सी थी ना, तब का इसकी चाची लेके आई थी इसके लिए, और ये अभी तक इसमें आ जाती है, अभी तक आराम से उड़ के सोती है ये इसको। तभी आई थिंक वन ईयर की 1 ईयर की थी तब इसकी चाची इसके लिए लेके आई थी। और इसको बहुत प्यारा लगता है, ये खेलती भी है इसके साथ और इसको रात को उठ के भी सोती है। डराओगे आप सबको ऐसे? डराना है? उल्लू उल्लू बन रही है। फ्रेंड्स चलो मिलते हैं, देखते हैं। याशी को दे देते हैं कुछ दूध वगैरह, फिर मिलते हैं आपसे। बाय। तो यहाँ पे हो गया है खाना रेडी। ये है याशी की प्लेट एंड ये है इनकी प्लेट। ये पनीर, ये आलू जीरा एंड ये अनियन। तो अभी मैं याशी को दे देती हूँ। याशी चलो बेटा आओ, ये याशी का है। ये यहाँ पे इनकी प्लेट है। यहाँ पे मैंने ना अभी तक कपड़े भी देने का, मेरे कपड़े पड़े हुए हैं। अभी याशी मेरी हेल्प करेगी। याशी कपड़े तय करवाने में हेल्प करती है, अपने अपने कपड़े कर लेती है, छोटे छोटे से हो जाते हैं, बड़े बड़े नहीं होते हैं। तो अभी याशी मेरी हेल्प करेगी और अभी हम ना कपड़े तय करेंगे। आओ याशी बेटा। तो याशी हेल्प करेगी आज हमारी कपड़े तय करने। गाइस ना याशी की टीथ में बहुत तगड़ी वाली कैविटी हो रही है, बहुत तगड़ी वाली कैविटी। अगर पॉसिबल होगा वीडियो बनाना तो मैं दिखाऊंगी बहुत ज़्यादा। हम इसके कई बार फिलिंग भी करा चुके हैं और देखते हैं अभी फिर दोबारा लेके जाना पड़ेगा इसको। दिखाती हूँ मैं आपको इसको। आ करो, देखो आ करो, देखो कितनी ज़्यादा कैविटी हो रही है इसको। मैं जूम करके दिखाती हूँ आपको, तो मैं जूम कर देती हूँ। आ करो, इसलिए मैं बोलती हूँ कि चॉकलेट मत खाया करो ज़्यादा। हम लोग शौक में देते हैं बच्चों को चॉकलेट, बट एक्चुअली में ना बहुत ज़्यादा नुकसान करती है, बहुत ज़्यादा नुकसान करती है। मैं भुगत रही हूँ तो मेरे को पता है, इसको बहुत पेन होता है, बहुत ज़्यादा कैविटी हो रही है। अभी नहीं हो रहा पेन, बट होता तो है ना। बोल रही है मुझे नहीं हो रहा पेन क्योंकि चॉकलेट तो खानी है। अब तो मैं इसको बहुत रेयर देती हूँ, बहुत रेयर, बाई चांस ही खा ले। अवॉइड ही करती हूँ कि मैं इसको चॉकलेट ना दूँ बिल्कुल भी। बहुत ज़्यादा कैविटी है इसको, मतलब इसके 2 बार हम फिलिंग करा चुके हैं। आपने देखा ना अभी कितनी, एक बार बहुत पहले भी कराया था ना, भूल रही है।
पे यासी ना अपने पापा के साथ बॉक्सिंग खेल रही है। देखते हैं कौन कौन जीतता है, देखते हैं। वैसे मुझे लग रहा है कि याशी ही जीतेगी, ऐसे ऐसे काउंट करता है भाई। खाना पीने से फ्री हो गई हूँ। अभी मेरे को करनी है किचन की सफाई, गैस साफ़ करनी है, स्लिप साफ़ करनी है, पूरा साफ़ करेंगे एंड फिर दवाई वगैरह लेंगे एंड अपना फिनिश करके सारा काम फिर थोड़ी देर देखेंगे, बैठेंगे, गप्पे मारेंगे एंड सोएंगे। फाइनली मेरा ये हो गया है, किचन साफ़ हो गई है। यहाँ पे ये पूरा क्लीन हो गया है। ये बर्तन दीदी सुबह आएंगी वो करेंगी एंड ये पूरा क्लीन हो गया है। गैस साफ़ हो गई है, इधर भी पूरा सफाई हो गया है। ये मैंने हनी गरम कर लिया है याशी और मेरे लिए, हनी एंड जिंजर। तो ये लेंगे अभी हम एंड मिलते हैं, देखते हैं। अभी 10:30 हो गया है, 10:30 हो रहा है। देखते हैं। आज हम दिन में काफ़ी सोए हैं, मैं और याशी। तो देखो याशी यहाँ पे अपने पापा के पास, इसको फ़ोन दे दो, बस फ़ोन लेके बैठी होती है। बाहर का 2 दिन पहले इतना अच्छा मौसम हो रहा था, आज उतना अच्छा मौसम नहीं है। आज हवा भी उतनी नहीं चल रही है। काफ़ी देर हम बालकनी में भी बैठते हैं वैसे तो, बट यहाँ पे मैं कर रही हूँ अदरक वाला दूध गर्म, क्योंकि ना मेरे को बिल्कुल भी खांसी, लेटते ही इतनी ज़्यादा खांसी आ रही है ना, बहुत ज़्यादा। मैं मतलब लेट ही नहीं पा रही हूँ, और खड़ी होती हूँ बैठती हूँ तो उतना नहीं है, बहुत माइल्ड है। लेकिन जैसे ही मैं लेटती हूँ ना, अभी मेरे को आधा पौना घंटा हो गया और मैं लेटने गई थी और मेरे को खांसी नहीं आ रही, सॉरी वो खांसी नहीं आ रही, कह रही हूँ आराम नहीं मिल रहा, इतनी ज़्यादा खांसी आई जा रही है। इसलिए मैंने सोचा है कि यहाँ पे एक बार ये भी ट्राई कर लेते हैं, अदरक वाला दूध। टेस्टी भी लगता है वैसे तो ये, देखो इससे कुछ आराम मिलता है तो। अदरवाइज़ मैं बहुत बहुत ज़्यादा परेशान हो गई हूँ। याशी भी पिएगी, याशी भी उठ के आई है। पता है हम लोग कब से ट्राई कर रहे हैं सोने का, और अभी देखो 12 बजने वाले हैं, रात के 12 बजने वाले हैं और अभी तक हमें नींद नहीं आई। ये भी उठी हुई, क्योंकि इसको थोड़ी सी कम है इसको, क्योंकि इसको पहले हुई थी, मेरे को बाद में हुई थी, तो इसको थोड़ा सा कम है अभी। मुझे पहले मुझे डांट पीटती थी पापा से, रात को मैं खल करती रहती। आज मेरे को डांट पड़ेगी क्योंकि ये सो नहीं पा रहे, हम दोनों को खांसी हो रही है, ये सो नहीं पा रहे हैं। तो अभी ये है, अभी दूसरे रूम में चले गए हैं सोने के लिए, और उनको भी दूंगी, उनको भी थोड़ा सा गला ख़राब हो रहा है, तो बस पता नहीं क्या हो गया, बहुत ज़्यादा कफ हो गया है। देखो इसको पी के कुछ आराम मिलता है तो फिर सोएंगे हम लोग। बाय बाय, गुड नाइट एंड फ्रेंड्स, आप ब्लॉग देखते रहिएगा, सपोर्ट कीजिएगा एंड अपना प्यार बनाए रखिएगा। से गुड नाइट टू एवरीवन। गुड नाइट, मिलते हैं आपसे कल एक नए ब्लॉग के साथ। ये डांस हो रहा है इसका, इसको नींद ही नहीं आ रही क्योंकि आज दिन में बहुत ज़्यादा सोई है, तो इसको रात को नींद ही नहीं है। काफ़ी देर सोई, आज 2 o'clock सोई थी ये, और सोई थी और 6 o'clock। हाँ, तो इसको 4 घंटे आज ये दिन में सो ली है लगभग।
तो उसको अब नींद नहीं आ रही है। ये देखो, इसको वैसे भी सोने का मतलब पता नहीं आज दिन में कैसे इतना ज़्यादा सो ली थी, खुद से सो ली थी। मतलब सुलाती हूँ तो मैं सो जाती है, बट आज खुद से ही सो गई थी। इसको भी थोड़ा सा अनईजी सा लग रहा था दिन में। चलो मिलते हैं फिर आपसे। गुड नाइट।